कैमरे की तरफ देखना, वो देखना होता है ना आपने, तो आपने चल के जाना होता है। ठीक है, स्टाइल से कैट वॉक करनी। ओके चलो 3, ये मुझे दे दो। हाँ ये मुझे अच्छे से तैयार हो जाओ, बाल शाल से कर लो अपने। शाबाश, चलो वेरी गुड। रुको, जब मैं उधर जाऊंगा फिर आपने आना। कैमरे की तरफ जाना। चल 3, 5, 6, 7, दो बार तो चली कर। हाँ जी, भागना नहीं है, इधर ये भागना नहीं था। तो अगेन अगेन करो, अगेन अगेन बेटा, इसको ठीक है, उधर जाओ फिर कैट वॉक करो। बेटी एक पहले शूट तो करा दो अपना। चलो बाय बाय कर दो सबको, तो चलो इधर तो देखो। अच्छा पैकिंग कर दियो टोटा।